मार्वल के हीरोज तो बस एक्टिंग करते हैं, असली सुपर पावर्स तो इन जानवरों के पास है। सबसे पहले डॉग। अगर आप 50 लाख लीटर पानी में 1 चम्मच चीनी मिला दो तो एक कुत्ता उस पानी को सिर्फ सूंघ के बता सकता है कि उसमें चीनी मिली हुई है। इतनी ज्यादा तगड़ी होती है डॉग्स की नाक। नेक्स्ट, ईगल। अगर आपकी आंखें ईगल जैसी हो जाएं, तो आप 100 फीट दूर से भी न्यूज़पेपर पढ़ सकते हो। यहाँ तक कि ईगल की आंखें इतनी पावरफुल होती हैं कि वो 3 किलोमीटर दूर से भी एक खरगोश को देख सकता है। नेक्स्ट, एलिफेंट। 10 किलोमीटर दूर से भी एक हाथी दूसरे हाथी से बात कर सकता है। दरअसल हाथी एक इंफ्रासाउंड यानी कि धीमी आवाज निकालते हैं जिसे हम इंसान नहीं सुन सकते, लेकिन अगर एनवायरमेंटल कंडीशन अच्छी हो तो ये आवाज 10 किलोमीटर दूर से भी दूसरा हाथी